सर्दी, जुकाम, गले में खराश, खांसी, बहुत तरह के ये कफ रोग बहुत परेशान करते हैं। किसी किसी को तो एक बार खांसी हो गई तो एक एक महीना, दो दो महीना बीत जाता है, खांसी ठीक ही नहीं होती। उसके लिए कई तरह के सिरप पीते रहते हैं। और ये जो कफ सिरप जितने भी आते हैं, इनमें भयंकर केमिकल्स होते हैं। एलोपैथी का तो कफ सिर्फ यदि बच्चे ज्यादा मात्रा में पी लेते हैं तो कई बार मौत तक हो जाती है। पिछले दिनों में जब कनाडा गया हुआ था तो मैंने देखा वहाँ जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी के ऊपर काफी लोगों ने केस किए थे और उनको बहुत बड़ा हर्जाना देना पड़ा, क्योंकि बहुत से बच्चों की मौत हो चुकी थी कफ सिरप पीने से। बच्चों को इन कफ सिरप से बचाइए, बच्चों को च्यवनप्राश खिलाइए। बच्चों को यदि जो है खांसी हो गई तो उनको स्वासारी लिक्विड हम बनाते हैं प्रवाही पीने के लिए, वो सिरप पिलाइए, आयुर्वेदिक सिरप। पहले माताएं जो है मुलेठी बच्चों को बनफसा, बासा, तुलसी, अदरक ही पिलाया करती थी। अब भूल गए हम अपनी परंपरा। तुलसी के पत्तों का रस एक दो बूंद, अदरक का रस एक दो बूंद, थोड़ा सा शहद मिलाया, चटा दिया, ये खांसी के लिए बड़ा उपयुक्त होता है। जिनका भी गला खराब रहता है, मुलेठी, काली मिर्च, मिश्री मुंह में डाल करके चूसने, ये गले के लिए बहुत अच्छा होता है। और गले के लिए बहुत अच्छा होता है। हम अंगूठे के नीचे से यहाँ से दबाते हैं, गले के लिए और थायराइड के लिए, दोनों के लिए। और भस्त्रिका, कपालभाति, उज्जाई और अनुलोम विलोम प्राणायाम। प्राणायाम का सीधा असर हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम पर पड़ता है। चाहे भस्त्रिका हो, कपालभाति हो, उज्जाई हो या अनुलोम विलोम प्राणायाम हो, सीधा हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम स्ट्रांग होता है। जिसका रेस्पिरेटरी सिस्टम स्ट्रांग होता है उसको कफ की कोई प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती है। कफ बलगम के लिए सौंठ, पीपल, काली मिर्च, इसको त्रिकुटा बोलते हैं। त्रिकुटा और त्रिफला हमारे यहाँ आयुर्वेद में बहुत प्रसिद्ध औषधियां हैं। ये सौंठ, पीपल, काली मिर्च, त्रिकुटा एक एक ग्राम शहद के साथ चाटने से किसी भी तरह का कफ हो, बलगम की प्रॉब्लम हो, ठीक हो जाती है। और बहुत क्रोनिक कफ होने पर 20 ग्राम त्रिकुटा, 20 ग्राम से 25 ग्राम सितुपलादी और 21 ग्राम स्वासारी, 5 ग्राम अभ्रक भस्म, 5 ग्राम प्रवाल पिष्टी, 10 ग्राम अमृता सत। और बहुत क्रोनिक है तो 2-3 ग्राम स्वर्ण संतमार्ती इसमें मिला देते हैं और ये शहद से 1-1 ग्राम चटा देते हैं। तो कैसा ही कफ हो, कोल्ड हो, सर्दी हो, जुकाम हो, पुराने से पुराना नजला हो, ये सब का सब इससे ठीक हो जाता है। आयुर्वेद में तो बहुत औषधियां हैं कफ बलगम के लिए, लेकिन तुलसी ऐसी सुबह आप 2-3 पत्ते आप खा लेते हैं तो ये आपके कफ के लिए बहुत अच्छी होती है। दूध में हल्दी डाल करके लेते हैं, ये कफ के लिए बहुत अच्छी होती है। दूध में 1-2 बूंद शिलाजीत ले लेते हैं, ये कफ के लिए बहुत अच्छी होती है। 1-1 चम्मच च्यवनप्राश, वो ओरिजिनल च्यवनप्राश होना चाहिए, जैसे हमारे ऋषि मुनियों ने बताया, महर्षि चरक ने, महर्षि धन्वंतरी आदि ने बताया, वैसा च्यवनप्राश होना चाहिए। वह भी आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को बहुत स्ट्रांग करता है और कफ बलगम से आपको बचाता है। जिनको भी कफ की प्रॉब्लम है, मोटापा है, पेट खराब रहता है, वो गर्म पानी पिया करे। ठंडा पानी पीने से भी कफ की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। और जिनको कफ की प्रॉब्लम है वो चिकनाई से बचें, चिकनी चीजों से बचें, घी और तेल से बचें, दूध में भी हल्दी डाल करके लें और चाय के तौर पर आप दिव्य पेय का सेवन करें। इससे आपको कफ रोगों से तुरंत छुटकारा मिलेगा और प्राणायाम करने वाले को तो कभी कफ का रोग होगा ही नहीं।